हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर न्यू ब्लॉग। आप लोग को मेरा हालत से पता चल रहा होगा, मतलब कितना तबीयत ख़राब है। बहुत तबीयत ख़राब है। पता नहीं कल जो था, कल मैं ब्लॉग्स बनाई थी, बोल रही थी हॉस्पिटल जब गए थे वहाँ पे थोड़ा सा स्नीजिंग हो रहा था। फिर आने के बाद घर पे मतलब थोड़ा सा लग रहा था जैसे नाक नहीं खुल रहा है और सर भारी भारी लगता था। तो रात को तो जैसे तैसे था ही, सुबह पूरा एक्सट्रीम लेवल का कोल्ड हो गया है और ऊपर से फीवर फील हो रहा है। एग्जैक्ट नहीं पता, मैं देखती हूँ टेस्ट करके। फीवर तो नहीं है, और ऐसे तो मैं मैम को मैसेज की हूँ कोल्ड और फीवर के लिए। देखती हूँ। मतलब पता नहीं, इतना सर्दी मुझे नहीं हुआ था। मतलब मुझे अभी 15 दिन पहले हुआ था थोड़ा सा सर्दी, 1 दिन 2 दिन के लिए। फिर खांसी, तो मुझे सर्दी होने से, सर्दी में जितना तकलीफ़ नहीं होता है आई थिंक खांसी से हो जाता है तकलीफ़। तो पिछला बार तो खांसी ठीक हो गया था। अभी देखते हैं क्या होता है। अच्छा नहीं लग रहा है। दोपहर को राइस भी खा ली हूँ, एटलीस्ट मुझे राइस अवॉइड करना चाहिए था। घर पे बना था और फिर क्या ऑर्डर करूँगी, आएगा खाऊँगी। ऐसे मैं सो गई थी 12 बजे, उठी डायरेक्ट 3 बजे और ऑर्डर करूँगी, खाना आएगा खाऊँगी। भूख भी लग रहा था तो इसलिए जो राइस था घर पे खा ली। और अभी जो है नाक पूरा नहीं खुला है, ये सब पूरा पेन हो रहा है। और अभी मैं मतलब फ़्रेश होके आ रही हूँ। सुबह से मैं ड्रेस भी नहीं चेंज की थी, ऐसे ही सोई हुई थी। अभी थोड़ा सा फ्रेश होके आ रही हूँ। अच्छा भी नहीं लग रहा ना चॉकलेट, ये फॉल्स है ना, ऑरेंज फ्लेवर। तो देखती हूँ। आई थिंक फीवर मतलब इतना नहीं है कि ज़्यादा फीवर है, ठंडा तो नहीं लग रहा है, फ़ैन चल रहा है बट धीरे चल रहा है। और मैं स्टीम भी ले रही हूँ और गार्गलिंग भी कर रही हूँ। गर्म पानी, हल्का सुसुम पानी भी, सेलिंग वाटर जो होता है उसको भी पी रही हूँ। हो गया, देखते हैं। कुछ नहीं है बट थोड़ा फील होता है। आई थिंक ये जो है 97.5 है, ये तो नॉर्मल है। 97.2 है, नॉर्मल ही है बट पता नहीं, मुझे बुखार होने से अजब सा फील होता है ना, वैसे ही फील हो रहा है। सुबह से ब्लॉग्स नहीं बनाई थी, सोची ठीक है जा रही हूँ, मतलब हालत तो पूरा ख़राब ही है। बट ऐसे आदत सा हो गया है ना, एक ब्लॉग्स बना के तो डाल ही देती हूँ। तो सोचिए एक ब्लॉग्स बना लेती हूँ। और पता नहीं मैम को तो मैं मैसेज की थी फीवर कोल्ड के लिए, अभी तक मैम ने मैसेज देखे नहीं हैं। देखेंगे तो बोल देंगे। आई थिंक कोल्ड के लिए तो कुछ मेडिसिन नहीं बोलते हैं, फीवर के लिए पैरासीटामोल 500 या 650 mg बोलेंगे एक लेने के लिए। देखते हैं अगर ज़्यादा फील होता है, इसमें टेम्परेचर हाई दिखता है, दे लूँगी। क्योंकि कोविड अभी जैसे फिर इंक्रीज़ हो रहा है, बढ़ते जा रहा है कोविड केसेस, तो उसके लिए डर लग रहा है। और मैं पूछना भी भूल गई डॉक्टर से कि स्टिच मार्क के लिए क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए। पता नहीं, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का ये हो रहा है, खुजली जैसा हो रहा है। ऐसे होते होते हो जाएगा स्टिच मार्क। कम्प्लीटली मेरा दिमाग से निकल ही गया था। कल देखते हैं, नेक्स्ट 8 तारीख को जाना है नेक्स्ट मेरा। बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। मैं सोची एक शॉर्ट ब्लॉग्स बना दूँगी। शॉर्ट ब्लॉग्स बनाते बनाते 5 मिनट का ब्लॉग्स होने वाला है। तो गाइस आज और कुछ बता नहीं पाई, कुछ शेयर कर नहीं पाई। मेरा तबीयत इतना ख़राब है अभी, पता नहीं। पहले से मैं भी बना के रखी हूँ 5-6। अभी जितना दिन तक तबीयत ख़राब है वही वीडियो मेरा आते जाएगा। जब पूरा ठीक हो जाऊँगी तब जाके वीडियो बनाऊँगी। क्योंकि सर्दी ख़त्म होने के बाद मुझे ये होता है, खांसी हो जाता है, आप लोगों को पता है। फिर ब्लॉग्स बनाने में दिक्कत हो जाता है। तो अभी सोच रही हूँ कुछ ऑर्डर करके ज़ोमैटो से देखती हूँ।
जैसे क्या ढोकला और ब्रेड पकौड़ा, ये दोनों खाने को बहुत दिन से मन हो रहा है, 2 दिन से। इसी को ही देखती हूँ, ऑर्डर करके अभी खाऊंगी। देखते हैं गाइस मेरा क्या होता है। जो आगे होगा आप लोग को अपडेट देते जाऊँगी, तबीयत मेरा कैसा है। तो है इस आज के लिए बस इतना ही। तब तक फिर मिलते हैं अनदर न्यू व्लॉग्स में। तब तक अपना ख्याल रखिए।